चीज़ें पढ़ी थी। देखें कि एओर्टिक स्टीनोसिस जो है उसके अंदर मरमर प्रोड्यूस होती है सिस्टोलिक, ठीक है, और साथ में पल्मोनरी स्टीनोसिस के अंदर भी मरमर होती है सिस्टोलिक। अब याद रखें जो लेफ़्ट साइडेड वेल्वुलोपैथीज़ हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, इसलिए हम उनको ही फोकस करेंगे और उनका कंसेप्ट उन राइट साइडेड वेल्वुलोपैथीज़ पे भी अप्लाई होगा, ठीक है। और एओर्टिक रिगर्जिटेशन के अंदर जो है वो प्रोड्यूस होती है मरमर डायस्टोलिक मरमर, ओके। और उसके बाद हम आ जाएं माइट्रल स्टीनोसिस जो है उसके अंदर जो मरमर प्रोड्यूस होती है उसे हम कहते हैं डायस्टोलिक मरमर, और माइट्रल रिगर्जिटेशन के अंदर जो मरमर प्रोड्यूस होती है उसे हम कहते हैं सिस्टोलिक मरमर, ओके। अब यहाँ पे फ़र्क होता है कि जो मरमर है ना, यानी सपोज़ एओर्टिक स्टीनोसिस के अंदर प्रोड्यूस होने वाली जो मरमर है वो पूरे का पूरा सिस्टोलिक फेज़ के दौरान चलती है। ये आपने जहन में रखना है कि जो भी मरमर पूरे के पूरे सिस्टोल के दौरान चले उसे हम कहते हैं पेन सिस्टोलिक या होलो सिस्टोलिक मरमर। लेकिन यहाँ पे एक कंसेप्ट का फ़र्क है कि एओर्टिक स्टीनोसिस में मरमर पूरे के पूरे सिस्टोलिक फेज़ के दौरान चलती तो है, लेकिन वो एक इक्वल इंटेंसिटी के साथ नहीं चलती, बल्कि एओर्टिक स्टीनोसिस की मरमर जो है वो क्या होती है, मसलन ये साउंड प्रोड्यूस हो रहा है, ये एक लाइन है, तो यहाँ पे ये सिस्टोल शुरू हुई, सपोज़ यहाँ पे ये सिस्टोल ख़त्म हुई, तो ये मरमर क्या करती है कि ये इनिशियली इंटेंसिटी में इस्तेमाल होती है और फिर ये बढ़ती जाती है, ओके, और ये बढ़ती जाती है और ये बिल्कुल मिड में आके फुल इंटेंसिटी तक जाती है, उसके बाद फिर इसकी इंटेंसिटी कम होने लग जाती है, ओके। तो चूँकि इसकी इंटेंसिटी बढ़ती है यानी मिड सिस्टोल के दौरान हाई इंटेंसिटी होती है और फिर जब सिस्टोल ओवर होता है तो इसकी इंटेंसिटी कम हो जाती है, इसे हम कहते हैं एओर्टिक स्टीनोसिस को क्या कहते हैं, डायमंड शेप मरमर। क्या कहते हैं, डायमंड शेप्ड मरमर, या फिर इनको जो आपकी बुक्स में जिस तरह लिखा होता है इनको कहा जाता है क्रीसिंडो डिक्रीसिंडो मरमर। ये हम यहाँ पे लिखते हैं, क्या कहते हैं, क्रीसिंडो डिक्रीसिंडो मरमर, ओके। तो ये उनका जो है कंसेप्ट है, सही है। तो एओर्टिक स्टीनोसिस के अंदर पेन सिस्टोलिक तो होती है लेकिन इंटेंसिटी डिफरेंट होती है, इसलिए आप अक्सर देखेंगे कि एओर्टिक स्टीनोसिस की मरमर को पेन सिस्टोलिक के तौर पे डिफ़ाइन कम किया जाएगा और उनको डिफ़ाइन जो किया जाएगा वो डायमंड शेप मरमर के नाम से या क्रीसिंडो डिक्रीसिंडो मरमर के नाम पे किया जाएगा। और एक और डिजीज़ होती है जिसके अंदर बिल्कुल एओर्टिक स्टीनोसिस जैसी मरमर प्रोड्यूस होती है, उसे हम कहते हैं हाइपरट्रॉफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी, हुक्म पढ़ा जाता है, ठीक है, हाइपरट्रॉफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी, हुक्म, ठीक है। उसके अंदर भी ये डायमंड शेप मरमर, तो डायमंड शेप मरमर दो डिजीज़ हैं, दो डिसऑर्डर्स हैं जिनमें होती है, एक एओर्टिक स्टीनोसिस और दूसरी हाइपरट्रॉफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी यानी हुक्म में, ठीक है। अब एओर्टिक रिगर्जिटेशन के बारे में हमने पढ़ा कि अर्ली डायस्टोल के दौरान ही होती है, ठीक है। और उसके बाद हमने समझना है कि माइट्रल जो रिगर्जिटेशन है उसकी मरमर जो है वो सिस्टोलिक है, तो अब क्या वो पेन सिस्टोलिक है या नहीं, तो जी बिल्कुल, माइट्रल रिगर्जिटेशन की जो मरमर है वो पेन सिस्टोलिक ही है, लेकिन माइट्रल रिगर्जिटेशन की पेन सिस्टोलिक मरमर में और एओर्टिक स्टीनोसिस की पेन सिस्टोलिक मरमर में डिफरेंस है। वो क्या है कि एओर्टिक स्टीनोसिस की जो पेन सिस्टोलिक मरमर है उसमें इंटेंसिटी सेम नहीं रहती, बल्कि पहले बढ़ती है फिर कम होती है, लेकिन माइट्रल रिगर्जिटेशन की जो मरमर है उसके अंदर इंटेंसिटी सेम रहती है। सपोज़ यहाँ से ये शुरू हुई और यहाँ पे सपोज़ ये एक इंटेंसिटी के साथ चलेगी, अब ये कम्प्लीटली एक इंटेंसिटी के साथ चलेगी, इसलिए हम इसे कहते हैं कि जी ये पेन सिस्टोलिक मरमर। तो इसलिए माइट्रल रिगर्जिटेशन की जो मरमर है उसे हमेशा पेन सिस्टोलिक मरमर के नाम से याद किया जाएगा, ठीक है। और जब एओर्टिक स्टीनोसिस का नाम आएगा तो डायमंड शेप मरमर या क्रीसिंडो डिक्रीसिंडो मरमर, लेकिन सिस्टोलिक। तो सिस्टोलिक में हमें ये चीज़ें दोनों जहन में रखनी होती हैं, ठीक है। तो आज की हमारी जो क्लास की इम्पोर्टेंट चीज़ें थी वो हमने समझ ली हैं, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में मुलाकात होगी।